हेलो गाइस, आज मैं ये होटल में जो कि राधा होटल है और मैं ये नूडल्स खाने वाला हूँ, हक्का नूडल्स। और देखते हैं, ट्राई करते हैं कैसा होता है। ये मैंने ले लिया फर्स्ट बाइट। बहुत यम्मी है, डिलीशियस है। और हमारे वीडियो को सब्सक्राइब भी करो, लाइक भी करो। बाय गाइस।